हेलो, वेलकम बैक टू माय चैनल राजू साइंस। टुडे सेकंड पार्ट ऑफ चैप्टर नंबर 6 रेस्पिरेशन। चैप्टर नंबर 7 रेस्पिरेशन। Respiration, you know very well, exchange of gases, Now, how we can prove that living organisms take respiration and non-living? So that we have to take up, it is a flask, in a flask we have thermometer and it is ground boiled gram sheet ground. हमने यहाँ पे बॉयल ग्राम शीट ले लिया, उबला हुआ चना, बॉयल ग्राम शीट ले लिया, राइट हियर इन ये प्लस इन नेक्स्ट प्लस वी हैव टू नाउ दिस वे that is gram sheet germinated thermometer You are looking here, you are observing, and it is fixed here. Boiled sheet and that is germinated sheet. So that here, aap kya karenge? So then we have to that here temperature. Temperature rises up. यहाँ आप देखेंगे, if you will see here the temperature will rise up, temperature यहाँ पे बढ़ा रहेगा, यहाँ no temperature will not rise. टेम्परेचर बढ़ेगा नहीं यहाँ से। दो विद द हेल्प ऑफ एन एक्टिविटी आई हैव सोन दैट जनरेटर सीट बॉयल सीट इन बॉयल सीट टेम्परेचर नहीं होगा। इट्स प्रूव दैट लिविंग ऑर्गेनिजम्स टेक्स
take respiration. Take respiration. Living ऑर्गेनिज्म ठीक है, जिससे पता लगता है प्रूफ होता है कि लिविंग ऑर्गेनिज्म सांस लेते हैं. नाउ दैट इज आफ्टर दिस प्लांट्स आई विल टॉक अबाउट दी हाउ द प्लांट्स टेक रेस्पिरेशन. प्लांट्स टेक ऑल्सो रेस्पिरेशन मीन्स एक्सचेंजेस ऑफ गैसेस. प्लांट्स in the dark take respiration and do photosynthesis photosynthesis in light. Plants do plants respire and in the light plants. So we came to know, अब हमें ये पता लगा कि plants synthesize the glucose which use oxygen during respiration to produce energy. Now it is here ग्लूकोज आप जानते हैं ग्लूकोज दैट इज यूज ऑक्सीजन एंड रिजल्ट्स इट रिजल्ट्स क्या कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर प्लस एनर्जी. सिंपली यू नो आप बिल्कुल अच्छे जानते हैं कि रिस्पायरेशन है ग्लूकोज मीन्स व्हाट वी टेक इन द फूड जो हम फूड में खाने में लेते हैं. सो दैट इज ग्लूकोज प्रोड्यूस बाय द फोटोसिंथेसिस. नाउ हियर प्लांट्स डू नॉट हैव any specific parts for respiration. Any specific part for respiration. Plants do not have any specific parts of respiration. कोई ऐसा parts नहीं होता है. Now, in plants, in green, in plants, leaves है plants leaves have tiny pores that is called stomata. Plants में अब leaves में आप बड़े क्लास में आपको बताया जाएगा experiment में that on the surface of the leaf the tiny pore will present that is called stomata. उसे क्या कहेंगे stomata. So stomata like that ऐसे it is stomata. We in laboratory we can see the library में देख सकते हैं बट आप प्लांट में कैसे देखेंगे ऐसे होगा ये दीज आर दी स्टोमेटा. ये क्या है स्टोमेटा. अब ये बेटा ये क्या है गार्ड सेल GUARD गार्ड सेल गार्ड सेल्स और दिस वन क्लोरोफिल एंड गार्ड सेल क्लोरोफिल और दिस वन स्टोमेटा. यू इफ यू गो इन द लाइब्रेरी
and laboratory lab, so doctor and teachers will show you in the experiment how the stomata will be seen throughout the microscope. And this is stomata on the leaf, on the surface of the upper surface, that stomata will present. So it acts as the respiratory organs. It acts as the respiratory organs. Stomata acts as respiratory part organ. ये रिस्पायरेटरी आर्गन से सांस लेते हैं, जैसे जैसे आप सांस ले रहे हैं, तो इन मैमल्स, इन एनिमल्स नोज एंड लंग्स आर देयर, बट इन द प्लांट्स इट इज नॉट सो, राइट? नाउ आफ्टर दैट इन प्लांट्स नो स्पेसिफिक आर्गन्स पार्ट सिंप्लीफाई गैसेस एक्सचेंज विद द हेल्प ऑफ स्टोमेटा. But how it is the process of the process of the anaerobic? Now, a respiration process through stomata in plants, as I told. But plants absorb water through the root. Plants absorb water root. See here. This is root. Root. You can see with the help of this diagram here. Sunlight falls in and stomata is open. You are looking, it is, that is water, water, that is water in gas form. Water किस में होगा? यूअप ऐसे दैट वी कैन नॉट सी. एंड दिस वे इट क्रिएट्स सक्शन पेपर सो दैट प्लांट्स एब्जॉर्व वाटर थ्रू द लीव्स. यहाँ देखिए वाटर दैट इज एब्जॉर्व थ्रू द लीव्स. वाटर विल बी एब्जॉर्व दिस वे रीचेज है एंड वाटर मॉलिक्यूल that reaches there and stomata, water is here like that, and this water will be evaporated and that process called transpiration. So kya kahenge? Evaporation just like evaporation jaisa hi hai, lekin beta ise hum transpiration kehte hain. Now I have to give the summary how summary of gaseous exchange in plants. It is a gaseous exchange means gas, how the gas has to be exchanged. Now you see that if it is dark, आप सोचते हैं कि रात में क्या respiration होता है, तो that is through the chart, respiration. No photosynthesis. रात जब अंधेरा होता है तो ये प्लांट्स फोटोसिंथेसिस नहीं करते, क्योंकि इन द प्रेजेंस ऑफ ओनली लाइट इज पॉसिबल. लाइट होगा तभी सम पॉसिबल होगा. अगर लाइट नहीं है तो दिस वी कैन नॉट सी दैट वेदर that process is going to be complete. Dark, now that is
यहाँ पे ऑक्सीजन टेक इन एंड CO2 कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज्ड। हेयर यू सो इफ इट इज डार्क, अंधेरा हो गया, अंधेरा है, अंधेरे कमरे में है, आफ्टर द सनसेट, सूरज डूबने के बाद, तो आप देखेंगे प्लांट्स में सनसेट हो गया तो डार्क, तो रिस्पिरेशन होता है ना कि फोटोसिंथेसिस, एंड इन दैट ऑक्सीजन इज कंज्यूम्ड। नाउ इफ इट इज डिम लाइट, अगर लाइट डिम है, डिम लाइट इफ इट इज डिम लाइट देन फोटोसिंथेसिस विल टेक प्लेस। सो फोटोसिंथेसिस विल टेक प्लेस एंड इक्वल्स टू रेस्पायरेशन। आप सोचते होंगे प्लांट में भी रिस्पायरेशन होता है, यस, ये दिस इज इक्वल्स टू रिस्पायरेशन, तो एक्सचेंज ऑफ, नो एक्सचेंज ऑफ गैस, गैस एक्सचेंज नहीं होता, नो एक्सचेंज ऑफ गैसेस, ना तो कार्बन डाई एक्सचेंज ऑफ गैसेस, तो ना तो कार्बन डाइऑक्साइड कंज्यूम होगा, ना क्या बोलते हैं ऑक्सीजन इवॉल्व होगा। इफ इट इज ब्राइट लाइट, एट अ लाइट ब्राइट है, ब्राइट लाइट इफ इट इज ब्राइट लाइट फोटोसिंथेसिस रेट विल बी ग्रेटर, फोटोसिंथेसिस रेट विल बी ग्रेटर फोटोसिंथेसिस विल रेट विल ग्रेटर that is and CO2 carbon dioxide taken and oxygen released, ऑक्सीजन निकलता है। दिस इज द चार्ट, विद द हेल्प ऑफ चार्ट में चार्ट बनाकर आपको दिखा दिए, देखिए चार्ट बनाया, दिस इज द चार्ट एंड थ्रो द चार्ट यू कैन सी, यू कैन इसलिए वेयर, अगर डार्क होगा तो रिस्पिरेशन होगा लेकिन फोटोसिंथेसिस नहीं होगी, देख लीजिए दिख रहा है बढ़िया क्लियर, फोटोसिंथेसिस होगी नहीं होगी, बट बेटा ऑक्सीजन क्या है, ऑक्सीजन कंज्यूम होगा, डार्क हो गया, अंधेरा हो गया, सूरज डूब गया, तो ये अंधेरा हो रहा है, ले तो ऑक्सीजन यहाँ कंज्यूम हो रहा है, यूज हो रहा है, एंड कार्बन डाइऑक्साइड दैट इज कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन इज नो कार्बन डाइऑक्साइड नॉट रिलीज। अगर डिम है कार्बन डाइऑक्साइड विल दैट इज ऑक्सीजन टेक प्लेस एंड कार्बन डाइऑक्साइड नो एक्सचेंज, यहाँ पे अगर डिम लाइट है, मान लो आपने क्या किया, प्लांट्स को रख दिया इन द रूम, आपने हल्की सी लाइट जला दी, तो एट दैट टाइम फोटोसिंथेसिस विल बी, बट रेट विल बी इक्वल, बराबर होगा, इसलिए है फोटोसिंथेसिस विल टेक्स प्लेस इक्वल टू रिस्पिरेशन, वो रिस्पिरेशन के बराबर होगा। नाउ अगर ब्राइट लाइट है, जैसे नाउ इट इज गोइंग टू बी 2 o'clock, 2 बज गया, आप देख रहे हैं लाइट ब्राइट है, तो फोटोसिंथेसिस रेट विल बी ग्रेटर, फोटोसिंथेसिस ज़्यादा होगा, एं और कार्बन डाइऑक्साइड कंजप्शन एंड ऑक्सीजन रिलीज, दिस इज दी चार्ट विच आई शोन समरी, इट इज गैस, हाउ गैसेस एक्सचेंज टेक्स प्लेस इन दी प्लांट्स। नाउ आई हैव डन सो दैट बेटा ये जो रूट सेल्स हैं,
A root cells, root. Root. Root cells. Root cells need oxygen. Need oxygen. Root cells need oxygen. रूट सेल को ऑक्सीजन चाहिए, क्यों? फॉर सर्वाइव, जिससे वो रह सके। अगर इसी रूट्स को ओवर वाटर, अगर किसी हम आप पॉट है प्लांट से आपने लगा दिया और फिर से खूब पानी भर दिया, तो व्हाट विल हैपन? अगर इफ यू हैव फिल द वाटर, ओवर वाटर उसे कहते हैं, ओवर वाटर, अगर ओवर वाटर है इन दैट कंडीशन व्हाट विल हैपन? इन दैट कंडीशन इफ इट इज ओवर वाटर, if it is over water, that condition will be like that. You have to see very carefully what your is drawn here, जो आपको दिखाया जा रहा है. See and go through properly, right? Now, if it is over water, अगर over water है कोई plants, over water, over irrigated fields, fields are potted plants, potted plants. इन दैट कंडीशन, अगर ऐसा ऐसा होगा तो फिर क्या होगा, राइट? अगर नाउ आई टू गो ड्रा करते हैं, आपको दिखाते हैं. देखिए, ये रूट है प्लांट्स की, इट इज रूट, इट इज हेयर. नाउ right now he you see here the leaves are the leaves will be there, leaves leaves you are looking here, yahan pattiyan dekh rahe hain aap. अब देखिए, यहाँ दिस इज सॉयल, मिट्टी, इट इज सॉयल. नाउ हियर द वाटर, वाटर मॉलिक्यूल्स, देखिए ये वाटर मॉलिक्यूल्स आ रहे, वाटर मॉलिक्यूल्स, सॉयल, दिस इज सॉयल, सॉयल, वाटर मॉलिक्यूल्स एंड इट इज रूट, ये रूट है, रूट. यू आर लुकिंग, अब आप देख रहे हैं द स्पेस बिटवीन सॉयल पार्टिकल्स, स्पेस बिटवीन सॉयल पार्टिकल्स स्पेस बिटवीन सॉयल पार्टिकल्स विल बी ब्लॉक्ड, वो रुक जाएगा, ब्लॉक हो जाएगा. क्यों मिला हो जाएगा? बिकॉज दैट सॉयल पार्टिकल विल कम क्लोज टूगेदर. स्पेस जो है सॉयल पार्टिकल्स में, ये
space is occupied by water and oxygen. water and oxygen. So if it is अगर ज़्यादा होगा तो that thus plants root cell will not get oxygen. उन्हें oxygen नहीं मिलेगा. In that condition they will be unable to exchange gas. वो they cannot eat from air. air से वो oxygen नहीं मिलेगा. अगर नहीं मिलेगा तो प्लांट्स ग्रेजुअली विल बी अनेबल टू डू फोटोसिंथेसिस. प्लांट्स फोटोसिंथेसिस अनेबल टू फोटोसिंथेसिस नहीं होगी. ग्रेजुअली प्लांट्स विल ड्राई. इसलिए ओवरवाटर्ड फील्ड्स ओवरवाटर्ड पॉट्स अगर खूब पानी भर देंगे हमेशा भरते रहेंगे तो प्लांट धीरे धीरे विल बी पेल येलो एंड ड्राई. वो सूख करके सूख जाएगा. दिस वे ओवर वाटर प्लांट्स रूट डू नॉट टेक ऑक्सीजन ड्यू टू ब्लॉकेज. ब्लॉकेज हो जाएगा. इसमें से ब्लॉक होंगे तो ये प्लांट्स कैन नॉट टेक वाटर विल नॉट रीच हियर. पानी यहाँ नहीं पहुंचेगा. पानी यहाँ से चेंज नहीं हुआ है. वाटर विल नॉट सो दैट इज ब्लॉक. ब्लॉक की वजह से प्लांट विल ड्राई ग्रेजुअली ड्राई धीरे धीरे सूख जाएगा. सो दिस वे इट इज स्पेस पार्टिकल जैसे वाटर मॉलिक्यूल सॉइल एंड स्पेस. इट इज स्पेस बिटवीन पार्टिकल सॉइल और सॉइल पार्टिकल्स में स्पेस नहीं होगा कम होगा. सो प्लांट्स विल ग्रेजुअली ड्राई धीरे धीरे प्लांट्स ड्राई हो जाएंगे सूख जाएंगे एंड अनेबल टू कंप्लीट इट. सो दिस वे रिस्पायरेशन टेक्स प्लेस. स्पेस ऑक्यूपाइज दस नो नो स्पेस ऑक्यूपाइज द सो द इट प्रिवेंट द प्लांट्स रूट टेकिंग ऑक्सीजन फ्रॉम ये दैट विल प्रिवेंट. ये रोक देगा. ऑक्सीजन नेचर से नहीं ले सकता एयर से नहीं ले सकता. सो दिस वे ग्रेजुअली इट विल बी प्लांट विल ड्राई. सो टुडे इट इज द लास्ट दिस इज सेकेंड पार्ट एंड द सेकेंड सेशन ऑफ द सेकेंड पार्ट. आई हैव गिवन द चार्ट एंड इट इज हेयर. यू हैव टू डू वेरी वेल. थैंक यू.